बॉलीवुड मूवी तो हम सब अपने चाइल्डहुड से ही देखते आ रहे हैं, पर तुमने कभी ध्यान दिया उसके प्रोडक्शन में कितनी प्रिसीजन से काम होता है और इफेक्ट्स डाले जाते हैं। ऐसे ही साउंड इफेक्ट है जिससे हमारा एंटरटेनमेंट एक्सपीरियंस बहुत ही ज्यादा मेमोरेबल हो जाता है। सारे साउंड इफेक्ट एक्चुअल मूवी शूट पर रिकॉर्ड नहीं हो पाते, जिसे बाद में फोली आर्टिस्ट रिकॉर्ड करते हैं। फोली आर्टिस्ट के स्टूडियो में अलग और अजीब चीजों से ये साउंड प्रोड्यूस करे जाते हैं, जिसे सुनकर आप बिलीव ही नहीं करोगे कि ये साउंड इफेक्ट ऐसे प्रोड्यूस होते हैं। जैसे कि पंच साउंड, एक्चुअल में पंच साउंड रिकॉर्ड नहीं हो पाता, तो उसे रिकॉर्ड करने के लिए रॉ मीट को पंच करा जाता है, जिससे एक पंच का साउंड प्रोड्यूस होता है।